जायसवाल की तलाश तेज हो गई है। दुबई भागने की फिराक में था शुभम जायसवाल। वाराणसी के सीए विष्णु अग्रवाल की भी इसमें अहम भूमिका है। शुभम का पूरा हिसाब सीए विष्णु अग्रवाल ही रखता था। कोडीन युक्त कफ सिरप केस में कार्रवाई तेज हुई है। पिछले दिनों कोडीन युक्त कफ सिरप पीने से कई बच्चों की मौत हुई थी, जिसमें सबसे ज्यादा मौतें मध्य प्रदेश में हुई थी और इसका असर उत्तर प्रदेश तक पहुंचा था और इसका बड़ा करेक्शन उत्तर प्रदेश से सामने आया था। उस मामले में कार्रवाई हो रही है, जिधर शुभम जायसवाल भागने की फिराक में था दुबई और उसका जो सीए है विष्णु अग्रवाल, उसको लेकर भी बड़ी जानकारी सामने आई है।